दोस्तों, क्या एक अर्थक्वेक पूरा नॉर्थ इंडिया को तबाह कर सकता है? जी हाँ दोस्तों, भारत पे मंडरा रहा है एक बहुत बड़ा खतरा और वो खतरा है द ग्रेट हिमालयन अर्थक्वेक का। इंडिया के साइंटिस्ट ने ये स्टडी की है कि अगर ये अर्थक्वेक आया तो लगभग 2 करोड़ लोगों की लाइफ पर असर पड़ेगा। ये अर्थक्वेक लगभग 8.2 टू 8.9 मैग्नीट्यूड तक का हो सकता है। दोस्तों, ये एक बहुत बड़ी आपदा हो सकती है जो सिर्फ एक सिटी या एक स्टेट तक नहीं रुकेगी। इसके चपेटे में पूरा नॉर्थ इंडिया आएगा। एंड लेट मी टेल यू, 8.0 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक कोई छोटी बात नहीं है। ये ऐसा है जैसे एक ही जगह पर कई सारे हिरोशिमा छोड़ दिए गए हों। क्या इसका कोई सॉल्यूशन है? तो आंसर है नो। इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है।